Hello children, welcome to Assay Education. आज हम कर रहे हैं poem The Fountain. English book Tulip Series, grade 5 से. इस poem को लिखा है James Russell Lowell ने. Into the sunshine full of the light, leaping and flashing from morning till night. Fountain के बारी में वो बोलते हुए कहते हैं कि चाएं कित्ती तेज धूप निकली हो, बहुत तेज रोशनी हो रही हो, चारो तरफ दिन ही दिन उजाला ही उजाला हो, ये जो फवारा है, ये चाहे दिन हो या रात हो, ये ऐसे ही उपर की तरफ पानी छोड़ता रहता है और चमकता रहता है. Into the moonlight, wither than snow, wavings of flower lie when the winds blow. रात की जो चादनी होती है, उसमें ये सफवारा जो है, बिल्कुल बरफ से भी ज़्यादा सफेद दिखाई देता है. और जब तेज हवा चलती है, या हवाएं बह रही होती है, तो ये बिल्कुल ऐसे जूनता है, जैसे मानों जो फूल होते हैं, वो हवा बहने पे लहला हाते हैं. उसी तरह से ये फ्लार फाउंटेन जो है, वो भी लहराता रहता है. इंटु दा स्टार लाइट, रशिंग इन स्ट्रे, हपी अट्विड नैट, हैपी बाई डे. चाहे तारों की रोशनी हो, इसमें से ये जो पानी है, ये हमेशा निकलता रहता है, और इस पानी को देखकर ऐसा लगता है, कि चाहे आधी रात हो, चाहे दिन हो, चाहे बिरतारे चमक रहे हो, ये हमेशा ऐसे ही खुश रहता है. Ever in motion, blisssome and cherry, still climbing heavenward, never airy. हमेशा ये फवारा चलता रहता है, हमेशा cheerful रहता है, है, happy mood में रहता है, हमेशा उपर आस्मान की तरफ जो है, ये climb करता रहता है, और इतना करने के बाद भी ये कभी ठकता नहीं है. Glad of all weathers, still seeming best, upward or downward, motion direst. कोई भी मौसम हो, कैसा भी मौसम हो, ये हर मौसम में खुश रहता है, अपना best रहता है, उपर हो, चैने नीचे हो, हमेशा इसका जो motion है, वो ऐसे ही चलता रहता है, कभी भी ये आराम नहीं करता, full of a nature, nothing can tame, change every moment, ever the same, पूरा nature से भरपूर है, इसको कोई अपने में बांध नहीं सकता, हर मौमेंट इसका बदलता है, लेकिन तब भी ये एकसा ही रहता है, ceaseless, aspiring, ceaseless content, darkness और sunshine, die element, इसका ये जो never ending aspiration है, never ending contents है, चाहे अधेरा हो, चाहे रोशनी हो, रात हो, चाहे दिन हो, यही इसके जो main elements है, यह हमेशा तसल्ली से रहता है, कभी भी जो है, ऐसा नहीं लगता कि इसमें कोई बदलावा है, यही इसके main दो elements है, कि हमेशा satisfied रहता है, और हमेशा देखता रहता है, चाहे दिन हो, चाहे रात हो, इसमें कहीं पे भी, कभी भी आपको end होता हुआ नज़र नहीं आएगा, glorious fountain, let my heart be fresh, changeful, constant, अप्वर्ड लाइग भी, आप जिस तरह से एक fountain की एक, उन्होंने तारीफ करी है, कि चाहे कुछ भी हो जाए, fountain हमेशा आपनी जो एक, उसकी glory है, उसको बरकरार रगता है, उसी तरह से poet कहते है, मेरा heart भी fountain की तरह ही fresh रहे, बदलता रहे, पर constant रहे, और उपर की तरह यानि positive होकर, जो है fountain के चैसे बढ़ता रहे, यह थी poem, आपको अच्छी लगी, समझ में आई, सुब्सक्राइब करो मा चैनल, आसा education, बाई,